उत्तराखंड कहने को तो राज्य कई मिलेंगे, पर जहाँ पंच केदार और चार धाम हो, ऐसा राज्य कहाँ से लाओगे। नदियाँ भी होंगी कई हर राज्य में, पर गंगा, यमुना, अलकनंदा और मंदाकिनी जैसी नदियाँ कहाँ से लाओगे। चलो बना लिया तुमने, सब कुछ माना मैंने, पर बेचैन नदियों की पहाड़ों से निकलकर आने वाली सादगी कहाँ से लाओगे। उत्तराखंड की खूबसूरती कहाँ से लाओगे।